गाइस, अगर आप लोग कॉमेडी वीडियोस बनाते हो ना यार, अरे हाँ भाई हाँ। तो आप लोग को इस टाइप का फनी साउंड ज़रूरत पड़ता ही होगा। लेकिन आप लोग बहुत ढूंढ ढूंढ कर भी आप लोगों को इस टाइप का फनी साउंड इफेक्ट आप लोगों को नहीं मिलता होगा। अगर आप लोगों को मिलता भी होगा लेकिन वो कॉपीराइट फ्री नहीं होता है। लेकिन आज की इस वीडियो पर मैं आप लोगों को ऐसा एक फनी टूल के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप लोग वहाँ से फनी साउंड वगैरह आप लोग यूज़ करोगे ना, तो आप लोगों का कभी भी कॉपीराइट का झंझट में नहीं पड़ना होगा। आज की इस वीडियो को आप लोग पूरा देखना और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो आओ चलो बताता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। तो गाइस, आप लोग को मैं जो अभी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा ना, तो आप लोग उसको ध्यान से देखना। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा, देखो सबसे पहले तो आप लोगों को बैक आ जाना। उसके बाद आप लोग यहाँ से कोई सा भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना। तो मैं गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लिया। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर सर्च करना है कि माई इंस्टेंट। देखो आप लोग स्पेलिंग देखो, माई इंस्टेंट आप लोग ये सर्च कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को जो पहला नंबर पर वेबसाइट आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को बता देता हूँ कि अगर आप लोगों को इसका मतलब आप लोगों को ऐप्स चाहिए, तो आप लोग मेरा व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लेना। मैं वहाँ पर लिंक दे दूँगा, तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो सिंपली आप लोग इस तरह की आप लोग एक पेज में आ जाओगे। उसके बाद आप लोग यहाँ से सुन लेना। तो मैं चलो आप लोगों को 5 साउंड में आप लोग को सुना देता हूँ। आप लोग देख कर सुनो। सबसे पहले तो अभी आप लोगों ने देखा ना कि कितना बढ़िया बढ़िया यहाँ पर साउंड इफेक्ट आप लोग को, फनी साउंड इफेक्ट आप लोगों को मिलेगा। अगर आप लोग को यहाँ से भी कोई भी साउंड आप लोग को नहीं पसंद आता है, लेकिन आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर आप लोग को एक देखो सर्च वाला ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलेगा। तो आप लोग यहाँ से अपने मर्जी के आप लोग यहाँ से सर्च कर सकते हो और सर्च करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन चलो मैं आप लोग को डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो आप लोग क्या करना है कि देखो, आप लोग जो फनी साउंड इफेक्ट को यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हो, सिंपल से आप लोग को देखो यहाँ पर शेयर वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, तो सिंपल से आप लोग को शेयर वाला ऑप्शन पर आप लोग को क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों के सामने इस तरह कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को ये फाइल देखने को मिलेगा और यहाँ पर आप लोग को डाउनलोड लिखा हुआ रहेगा। तो आप लोग क्या करना है कि इस फाइल के ऊपर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आप लोग 1 से 2 सेकंड के अंदर यार डाउनलोड हो जाएगा यार। आप लोग यकीन नहीं मानोगी। तो देखो मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर दिया, तो देखो यहाँ पर मेरा माई इंस्टेंट 4 MP3 होकर एक डाउनलोड हो चुका है। देख सकते हो अभी देखो मेरा डाउनलोड हो गया ना। तो सिंपल सा आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो यार। लेकिन अगर आप लोग को ये फाइल आप लोगों को ऐप्स भी लिंक चाहिए, तो आप लोग मेरा व्हाट्सएप चैनल पर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर मैं सब कुछ लिंक वगैरह दे दूँगा। तो वहाँ से आप लोग इसको लिंक के थ्रू जाकर डाउनलोड कर लेना और उसके बाद आप लोग यहाँ से फनी लिंक्स डाउनलोड कर लेना। तो चलो मैं आप लोग को बताता हूँ कि कैसे फाइल्स को डाउनलोड करना है। सिंपली आप लोग गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना। उसके बाद यहाँ पर सर्च करना कि फाइल्स, FILES फाइल सर्च करना। उसके बाद आप लोगों के सामने ये ऐप्स आप लोग को देखने को मिलेगा। तो आप लोग इसको सिंपली डाउनलोड कर लेना यार। अगर आप लोग के पास ऑलरेडी है तो कोई बात नहीं, अगर आप लोग के पास नहीं है तो डाउनलोड करना, अगर है तो आप लोग उसको अपडेट कर लेना। क्या तो यही था आज का छोटा सा वीडियो। तो आप लोग को मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। तो एक लाइक कर देना यार और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इस टाइप का वीडियोस के लिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखना। बाय बाय।